नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना अमित भाई प्लम्बर आया हूँ आज एक नई वीडियो लेके। हमने यहाँ एक सीट को देखा, वो सीट इतनी ही गलत लगी हुई है कि उसमें बैठने भी प्रॉब्लम हो रही है और जिसने भी ये सीट लगाई है इसमें एल्बो लगा दी है। साली महक भी बहुत आ रही है, इससे महक भी इतनी आ रही है, घर में भयंकर खाने की प्रॉब्लम हो रही है। या बाहर से आ रहे लोग बताते हैं कि इसमें बहुत ज़्यादा महक है, आप इसे चेंज कराएँ। तो हम आज इस सीट को चेंज करने आए हैं। तो अभी हमने काम फिलहाल शुरू नहीं किया है। मैं आपको बारीकी से दिखाना चाहूँगा। ये सीट है जो हमें चेंज करनी है। आप देख सकते हैं कितनी गलत जगह पे लगी हुई है। इसमें बैठने की भी प्रॉब्लम है। सबसे बड़ी समस्या इसमें देखो, आप जिसने भी मिस्त्री भी लगाई है उसने सीट को देखा नहीं कि हमारे पास अच्छा खासा बेस था सीट लगाने के लिए। आप देख सकते हैं एकदम मस्त बेस था। ये अगर जगह कम होती तब तो मान लेते कि आपने अटैच किया है। जगह भरपूर होने के बाद भी मिस्त्री ने क्या किया, सीट को एकदम बहुत ही गलत जगह लगा दिया। तो यहाँ से जो भी हमें बुला के लाए हैं मालिक, ओनर यहाँ के, वो बता रहे हैं कि हमें यहाँ बैठने में दिक्कत हो रही है, हमारी सीट में मुर्गा नहीं लगाया गया है, इससे बदबू आ रही है। तो इसे हम आज अभी तोड़ेंगे, उसके बाद कुछ आपको दिखाते हैं नया। आप देख सकते हैं सीट कितनी लगाई। ये ऐसा काम ना करें प्लम्बर भाई, इसलिए सारा काम ध्यान से करें। मेरे प्लम्बर भाइयों से यही गुजारिश है कि मैं नई से नई वीडियो और अच्छी से अच्छी वीडियो बना के डालूंगा। आप सपोर्ट करते रहिए। हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना अमित भाई प्लम्बर नवागोंज से जल्द मिलूंगा। इसके 2 पार्ट में आपको दिखाऊंगा कैसे सीट लगाते हैं, क्या करते हैं। जय हिंद।